हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप। आज भी बहुत ज़्यादा ठंड है और स्नो फॉलिंग ज़रा कम हुई है। लेकिन मैं आया था एक एक्सरसाइज के कोर्ट में जहाँ पे डेली चाइनीज़ करते हैं जी एक्सरसाइज। लेकिन वहाँ का हाल देख लें, ठंड ने तो तबाही मचा दिया दोस्तों। इतनी ठंड। लेकिन यहाँ पे मुजस्समे बने नज़र आएंगे आपको। ये देखें, स्नोई मैन के और ये सारा कुछ। ये देखिए, यहाँ पे होती है जी एक्सरसाइज डेली। लेकिन चूँकि कल हुई थी बहुत ज़्यादा स्नो फॉलिंग, आज तो बहुत ही कम हुई, बल्कि नहीं हुई, ना होने के बराबर हुई। लेकिन ये देखें दोस्तों, ये कैसा एक्सरसाइज कोर्ट बन गया है। और ये देखें, इतनी सर्दी है कि लोग क्या अब एक्सरसाइज करेंगे। ये देखें, और मैंने ग्लव्स पहने हुए हैं और इसको हाथ फिर भी मैं नहीं रख सकता है। -7 या -8 है आज दोस्तों। और ये देखें इस कोर्ट का हाल क्या हो गया है। हर जगह आपको सिर्फ बर्फ़ ही बर्फ़ नज़र आएगी, स्नो ही स्नो। ये देखें, ये देखें दोस्तों, ये तो है कोर्ट का हाल। अभी इससे पहले आप देखें ये सड़कों का क्या हाल है। ये देखें ज़रा, दोस्तों सड़कें तो बर्फ़ से अटी हुई हैं। हर तरफ बर्फ़ ही बर्फ़, ठंड ही ठंड। गाड़ियाँ भी आहिस्ता, स्लोली, स्टेडली। और बिलीव करें कि ऐसे लग रहा है कि जैसे किसी ने सफ़ेद चादर डाल दी हो पूरे चाइना में। बहुत मज़े का नज़ारा है, लेकिन ठंड बहुत ज़्यादा है दोस्तों। आप देख रहे हैं कि स्नो फॉलिंग कंटिन्यूसली हो रही है। और मैं इस साइड पे इसलिए आ रहा हूँ कि दूसरी साइड पे फिसलन बहुत ज़्यादा है। तो बर्फ़बारी में आपको इस चीज़ का भी एहसास होता है, बल्कि आपको ख्याल रखना होता है कि आप कहीं गिर ना जाएं। क्योंकि सर्दियों में जब आप गिरते हैं तो आपकी हड्डियां कमज़ोर होती हैं, जिसकी वजह से आपको नुकसान भी हो सकता है ज़्यादा। तो इसलिए जब कभी भी आप बर्फ़ पर चलें तो कदम जमा के चलें। तो इसीलिए मैं इस साइड पे यहाँ, हालांकि ये वाली जो साइड है ये ज़्यादा डेंजरस है, क्योंकि यहाँ से पीछे से कोई बस या कार या गाड़ी फिसल सकती है और मुझे लग सकती है। लेकिन मुझे इस चीज़ की रियलाइजेशन है। लेकिन दूसरी साइड पे फिसलन बहुत ज़्यादा है। चूँकि आज मेरे शूज़ हैं फ्लैट, तो इसलिए प्रिकॉशनरी मैं इस साइड पे आया हुआ हूँ कि ताकि मैं गिरने से बच जाऊँ। लेकिन मैं दूसरी साइड पे अब मूव हो जाऊँगा। ये देखें दोस्तों, मैं दूसरी साइड पे मूव हो गया हूँ। और वो सामने जो मार्केट देख रहे हैं, वहाँ पे भी जो छकड़े लगे हुए हैं खाने के, फूड के, उसके ऊपर भी बर्फ़ ने अपने, वो देखें वो उतार रहा है बर्फ़। डेरे जमाए हुए हैं, बहुत ज़्यादा बर्फ़ है। और ये है ब्यूटी ऑफ स्नोफॉल। बर्फ़ और ठंडे पानी ने डेरे जमा ली हैं, तो यहाँ पे एक्सरसाइज तो नहीं हो सकती। ये देखें, ये देखें दोस्तों, हर जगह बर्फ़ ही बर्फ़। ये देखिए,
ये सारा हाल देख लें। इतनी ज़्यादा ठंड कि मैं आपको बता नहीं सकता। वंडरफुल। ये असल में एक ग्राउंड है जिसके बाहर ये एक्सरसाइज का कोर्ट है। डेली चाइनीज़ आके यहाँ पे एक्सरसाइज करते हैं, ये देखिए। लेकिन आज कोई भी नहीं है यहाँ पे, सिर्फ बर्फ़ है, सिर्फ स्नो फॉलिंग है। और इससे पहले दोस्तों आप गाड़ियों का भी ज़रा तजिया कर लें जो बर्फ़ में बिल्कुल लदी हुई है, लत-पत। ये देखें, ये देखिए, ये देखिए दोस्तों, क्या ही नज़ारा है। ये पार्क का हाल देख लें दोस्तों। आपको दिखा रहा हूँ कि कितनी ज़्यादा बर्फ़बारी हुई है। और अभी सूरत हाल थमी हुई है। ये ऐसी जगह जहाँ पे अभी बर्फ़बारी रुकी हुई है। बहुत से सिटीज़ में अभी भी बर्फ़बारी हो रही है, लेकिन यहाँ पे अनहुई प्रोविंस में गई है रुक। तो दोस्तों ये है जी दिसंबर और जनवरी में चाइना का बर्फ़ का मंजर, स्नोफॉल। ये हर जाने दोस्तों बर्फ़ ही बर्फ़। मुझे ज़्यादातर वैसे इन टाइनी प्लांट्स पे आता है, जो कि बेचारे बिल्कुल चुप सादे बैठे हुए हैं। क्या करें, दे कांट डू एनीथिंग एल्स। अभी कुछ लम्हे पहले आपने देखा था कि सड़क पे कितनी बर्फ़बारी हो रही थी और अभी ये रुक गई है। और फिर भी दोस्तों बहुत ज़्यादा ठंड है। और चाइना के जो नॉर्दर्न पार्ट है वहाँ पे तो स्नो स्टॉर्म्स आते हैं। और हार्बन हो गया, तियानजिन, बीजिंग, ये वो इलाके हैं जहाँ पे बर्फ़ की आंधी आती है। तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज का व्लॉग? अगर आप मेरे चैनल में हैं मुझे सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी बताया करें, क्योंकि मैं लेकर आता हूँ आपके लिए अच्छी वीडियोस। आपको करता हूँ वेल अवेयर अबाउट ऑल ओवर द वर्ल्ड। तो दोस्तों मुझे करें सब्सक्राइब, मेरे चैनल को करें सब्सक्राइब। अपना रखें ख्याल। थैंक यू सो मच।